सभी भाइयों को राम राम। तो भाई इनकी सुनो, अपने निशु भाई के बारे में भाई ये क्या बोल रहे हैं, इनकी सुन के करवाने के लिए फांसी पे झूल गए। उनके साथ में आप निशु भाई को कंपेयर करवाए, जो नॉर्मल मात्र एक स्टंट करते थे और एक टोचन करते थे। भाई पहले अपनी उसमें रहो, मैं गलत शब्द का प्रयोग नहीं कर रहा हूँ वीडियो में। तो भाई तुम भगत सिंह अलग लाइन का बंदा था, हमारे निशु भाई अलग लाइन के बंदे थे। तुम भाई अपने ट्रैक्टर पर फोटो लगवा नहीं सकते, तो हमारे भाई को भाई किसी से कंपेयर मत करना। पहले तो भाई आपको ये नहीं पता होगा 600 नंबर टायर किसने मंगवा के दिए और टोचन कैसे करते हैं।